नमस्कार मुलांनो लन मराठी अँड मॅथ्स मध्ये तुमचे स्वागत आहे आज आपण इयत्ता आठवी मधील सहावी कविता आभाळाची आम्ही लेकरेची प्रश्नोत्तर करणार आहोत तर चला सुरू करूया हे आहेत समान आणि विरुद्धार्थी शब्द आभाळ आकाश विरुद्धार्थी शब्द पृथ्वी किंवा जमे लेकरे मुले संतती लेकर में छोटी बोल था विरुद्धार्थी शब्द है वृद्ध काली माती भूमि धरती एक लैंड होता है काली माती उसका जात वर्ग समाज विरुद्धार्थी शब्द समता धर्म अधर्म श्रद्धा और विरुद्धार्थी शब्द है अधर्म श्रम मेहनत कष्ट उसका विरुद्धार्थी शब्द है आराम कष्ट करी श्रमिक कामगार और उसका विरुद्धार्थी शब्द है मालक या सुस्त काम न करने वाला कष्ट न करने वाला ईमान प्रामाणिक विरुद्धार्थी शब्द है बेईमानी मार्ग वाट स्वर्ग वैकुंठ आनंद धाम विरुद्धार्थी शब्द नरक मानुष की करुणा विरुद्धार्थी शब्द क्रूरता क्रियालिटी भाग्य विदाते शिल्पकार भविष्य घड़े खुद का भाग्य खुद बनाने वाले विरुद्धार्थी शब्द दैवा पर अवलंबन नसीब में होगा तो मिलेगा इस टाइप में होते है वो विरुद्धार्थी होते हैं पंथ मार्ग भरकत, संत साधु महात्मा विरुद्धार्थी शब्द पापी दृष्ट विरुद्धार्थी शब्द दुर्बल रथ वाहन विरुद्धार्थी पायदल फायदा में जो पैर से चल रहे हैं वो आस अपेक्षा निराशा ध्यास उद्दिष्ट एंड विरुद्धार्थी शब्द है उदासीनता खालील अर्था चे कवि शब्द शोधा किनारा किनारा मीन्स कि, नदी सा किनारा मीन्स बैंक ऑफ अ रिवर और इसमें है तीर इच्छा आसम अखंड अभंग आकाश आभार। आत्मविश्वास व्यक्त करना काव्य पंक्ति लिहा राइट द लाइन्स फ्रॉम द पोएम दैट एक्सप्रेस सेल्फ कॉन्फिडेंस आत्मविश्वास ईमान आमा एक कठावे घाम गाळूनी काम करावे मार्ग वेगळा नाही आमा स्वर्ग वेगळा नाही ये जो लाइंस है वो सेल्फ कॉन्फिडेंस दिखाती है कि हमें सिर्फ इतना ही पता है कि हमें एक ही ऑनेस्टी पता है कि हमें काम करना है हमें स्वेट पसीना बहाना है इससे अलग कोई रास्ता नहीं है और यहाँ पे ही हम स्वर्ग बनाएंगे ओके okay? और भी इसका एक आंसर आ सकता है मानुष पीछे अभंगनाते अमन सा मुझे भाग्य विदाते हम हमारा ह्यूमैनिटी का स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है और हम ही हमारा भाग्य बनाएंगे और एक लाइन है कोटी कोटी है बाऊ जगन्नाथ रथ नहीं हो मिलियंस ऑफ हैंड्स है हम सब मिलके एक साथ जगन्नाथ रथ जैसा बहुत बड़ा टास्क कंप्लीट कर लेंगे तो इसके आंसर ये है कवि तो दे संदेश देना काव्य पंक्ति लिया ऐक्य मीन यूनिटी जात वेगढ़ी ना ही आमा धर्म वेगा ना और एक है ना वेगड़े नहीं आमा गाव वेगड़ा नहीं सो so, इस जो दो लाइन्स है हमें जात धर्म नाव गाँव या सारे भेदांपेक्षा सामूहिक ओखी का विचार मान प्रत्येक व्यक्ति समान है एवरी वन इज इक्वल सर्वांचे योगदान महत्वाचे है एंड एवरी वन कॉन्ट्रीब्यूशन इज इम्पॉर्टेंट सो ये दो तो ऊपर के जो दो लाइन्स है उसमें से, उस से यूनिटी का संदेश जाता है मानुष की अभंगनाते अमित अमुचे भाग्य विधाते या काव्य पक्ति तुम कवि ने सूचित केलेला विचार तुम्हारा शब्दात मांडा तो क्या कवि क्या कहना चाहता है कवि कहना चाहता है कि मानस जाती दा, धर्मानुसार वेगवेगी वाटली गेली असली तरी त्यांना पुढे जाण्यासाठी दुसऱ्यांची मदत लागते इसका मतलब हम सब लोग जाति धर्म से अलग अलग बट गए हैं फिर भी अगर हमें प्रोग्रेस करनी है हमारे इंडिया को अगर आके भारत को अगर आगे लेके जाना है तो हमें एक दूसरे की मदद लगती है पर निसर्गा जोड़े जो शेक लोग गरज लागत नहीं तो नेचर से जुड़े हुए जो फार्मर्स है कष्टकारी है उनको किसी की जरूरत नहीं है ते सगे एकाच जाति धर्मासखे वागत ओके okay? कुछ अलग जाती धर्म नाही है वो एक माणूस तिचं नात जपतात म्हणूनच ते स्वतःच्या मेहनतीवर आपली प्रगती करतात आणि आपलं नशीब उजळवतात कवितेतील यमक जुळणाऱ्या शब्दांच्या जोड्या शोधून लिहा तीरावरती बसती नाव गाव ठावे करावे मार्ग स्वर्ग नाते भाग्यविते पंथ संत बाहू नेऊ आस ध्यास ओके खालील कवितेच्या ओळीतील भाव तुमच्या शब्दात लिहा आभाळाची आम्ही लेकरे काळी माती आई जात वेगळी नाही आम्हा धर्म वेगळा नाही या कवितेत वसंत बापट सांगताय की आपण सगळे निसर्गाची लेकरे आहोत वी आर चिल्ड्रन ऑफ नेचर काळी माती आपली आई आहे ब्लॅक सॉइल इज मदर

जाती उनके लिए जाति धर्म इम्पॉर्टंट नहीं है क्यों कारण निसर्गावर, निसर्गावर प्रेम बिकॉज उनका दे केयर फॉर नेचर एंड दे अ इक्वल फीलिंग्स फॉर एवरीवन खालिल कवितेल ओली भाव तुम्हारा शब्दात लिहा ईमान आमा एक ठावे घाम गाड़ी काम करावे या ओली मध्य कष्ट खर जीवन दाखिल है तो जो काम करने वाले है उनका खरा सच्चा जी, जीना दिखाया है ईमान मंजे प्रामाणिकपना एक उनमें एक ही उनको पता होता है कि ऑनेस्टी ते मेहनत काम करता बहुत मेहनत लेके काम करते हैं जाति धर्म का फरक वाटत नहीं उन्हें जाति धर्म के बारे में कुछ लगता ही नहीं है क्यों कारण लक्ष्य फक्त